ठाणे में हमने एक्सप्लोर किया एक हिडन जेम रेस्टोरेंट जिसका एम्बियंस मस्त क्यूट है और यहाँ खाना भी बहुत अमेजिंग मिलता है। और एक पॉकेट फ्रेंडली रेस्टोरेंट भी है। दो दोस्तों ने मिलकर स्टार्ट किया रेस्टोरेंट जो सर्व करता है ऑलमोस्ट हर एक टाइप का क्यूजिन। रिसेंटली इन्होंने सिजलर भी इंट्रोड्यूस किए हैं। हमने दो सिजलर ट्राई किए इनके। एक था स्टफ मशरूम लसुनी एंड सेकेंड था मैक्सिकन सिजलर। बहुत दिनों के बाद एक अच्छा सिजलर खाने मिला है जो जरा भी ओवर प्राइस नहीं था। मैक्सिकन सिजलर हम सबको रेकमेंड करेंगे। यहाँ पे फैंसी इंडियन स्टार्टर्स भी आपको मिलेगा। तंदूर के ऑलमोस्ट सारे आइटम सर्व होते हैं यहाँ पे। इनफैक्ट आपको यहाँ रोल्स भी सर्व किए जाएंगे। कंप्लीट फैमिली रेस्टोरेंट है ये। इनके रेट्स भी काफी ज्यादा अफोर्डेबल है। एवरेज प्राइस ऑफ फूड इज बिटवीन 180 टू 300 रुपीज। बिग ग्रुप्स या बिग फैमिली के लिए इनके पास अलग सेक्शन भी है। वेज एंड नॉनवेज दोनों ऑप्शन यहाँ अवेलेबल है। परफेक्ट डाइनिंग एक्सपीरियंस मिलेगा आपको यहाँ पे। रेस्टोरेंट का नाम है अड्डा जो माजीवाड़ा ठाणे में लोकेटेड है। तो जरूर विजिट कीजिए हिडन जेम को एंड फॉलो कीजिए हमें फॉर मोर सच अमेजिंग रील्स।